एक बात होठों तक है जो आई नहीं, बस आंखों से है झांकती। तुमसे कभी मुझसे कभी कुछ लफ्ज है वो मांगती। जिनको पहन के होठों तक आ जाए वो, आवाज की बाहों में बाहें डाल के इठलाए वो। लेकिन जो ये एक बात है, एहसास ही एहसास है। खुशबू सी है जैसे हवा में तैरती, खुशबू जो बेआवाज है, जिसका पता तुमको भी है, जिसकी खबर मुझको भी है। दुनिया से भी छुपता नहीं, ये जाने कैसा राज है।